नमस्कार दोस्तों, सरिता की रसोई में आप लोग का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं फिर आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो दोस्तों मैं रेसिपी में बनाऊँगी आज जो है कि कढ़ा। और दोस्तों जो है कि देखिए जो है कि कोरोना बहुत ही ज़्यादा फैल रहा है। कोरोना बहुत ज़्यादा सगतर फैल रहा है, महामारी आ गई है कोरोना की वजह से दोस्तों। तो सभी को खांसी सर्दी बुखार यही हो रहा है। मुझको भी जो है कि खांसी है, बुखार है, मेरा गला भी देखिए पकड़ा हुआ है। तो सबको ही जो है कि बुखार आ रहा है घर पे सभी लोग को दोस्तों। तो आप लोग भी जो है कि सतर्क रहिए, क्योंकि बीमारी बहुत ज़्यादा फैल रहा है दोस्तों। जहाँ भी जाए तो ज़रूर आप लोग जो है कि मास्क लगा कर जाए, सैनिटाइज़र साथ में लेकर जाए। और दोस्तों जो है कि दिन भर में 2 बार 3 बार साबुन से हाथ धोएं आप लोग। तो जो है कि आप लोग का परिवार भी अच्छा रहेंगे, आप भी अच्छे रहेंगे दोस्तों। तो आज हम चल रहे हैं जो है कि कढ़ा बनाने के लिए। तो चलिए हम दिखाते हैं कि क्या क्या चीज़ से बनाएंगे। दोस्तों जो है कि मैं चूल्हे के पास आ गई हूँ। ठीक। तो दोस्तों देखिए जो है कि मैं किस चीज़ का कढ़ा बनाऊंगी तो आप लोग के दिखा देती हूँ। देखिए जो है कि देखिए यहाँ पे तुलसी का पत्ता है, और यहाँ पे आदि है, और यहाँ पे दाल चीनी है यहाँ पे, और जो है कि इलायची है, मरीच है, सभी जो है कि यहाँ पे मैंने रखे हैं। और यहाँ पे काला जो है कि नमक है, यहाँ पे गुड़ है, अरबटी गुड़ है, और यहाँ पे बुका हुआ हल्दी है। और ये जो है कि दोस्तों देखिए जो है कि गिलीज का जड़ी जो होता है, तो ये जो है कि मैंने लिया है कढ़ा बनाने के लिए, जो कि बहुत ही अच्छा पड़ता है। गला जो कि पकड़ा है जिसका, तो वो अच्छा हो जाता है। तो मैं यहाँ पे लिया है। तो हम सभी जो है कि मसाले को पहले कूट लेती हूँ। देखिए जो है कि इसमें मैं जो है कि डाल के कूट लेती हूँ इसको। देखिए ऐसे ही जो है कि मैं कूट लेती हूँ। देखिए यहाँ पे जो है कि मैं कूट चुकी हूँ। ऐसे ही मैं जो है कि सारे कूट लेती हूँ सामग्री को। यहाँ पे आदि को मैं कूट लेती हूँ। दोस्तों देखिए जो कि मैं सभी को कूट चुकी हूँ। अब जो है कि आपको जला लेती हूँ। मेरा जल चुका है तो मैं यहाँ पे भगोलों को रख देती हूँ चूल्हे पर। मैं इसी में बनाऊंगी भगोला में। तो मैं देखिए भगोला मेरा गर्म हो चुका है, मैं पानी को डाल देती हूँ। तो दोस्तों देखिए मेरा पानी जो है कि गर्म हो चुका है। तो मैं यहाँ पे अदरक को डाल देती हूँ, कुटा हुआ अदरक को। और यहाँ जो है कि तुलसी के पत्ते को डाल देती हूँ। और यहाँ पे जो कि जड़ी था गिलीच का, उसको भी मैं डाल देती हूँ। और यहाँ पे देखिए जो कि इलायची और सब कुटा हुआ है जो मैं रखे थे यहाँ, इलायची और लौंग, इसको भी मैं डाल देती हूँ। और यहाँ काला नमक है, काला नमक को मैं डाल देती हूँ। और यहाँ गुड़ को भी मैं डाल देती हूँ इसमें। और यहाँ देखिए दोस्तों जो कि हल्दी मैं लिए थे उसको भी डाल देती हूँ इसमें। और मेरा ये चूर रहा है। दोस्तों देखिए कितना अच्छा जो है कि पक रहा है, बहुत ही अच्छा पक रहा है। तो मैं जो है कि इसको थोड़ा ढककर पका लेती हूँ। ढक के पकाना है। तो दोस्तों देखिए जो है कि मेरा कढ़ा पक चुका है। तो मैं इसको उतार लेती हूँ। और यहाँ पे मैं छान लेती हूँ छन्नी के सहारे। तो दोस्तों देखिए जो है कि मेरा कढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों ऐसे ही जो है कि आप लोग भी घर पे कढ़ा बनाकर जो कि पिए, जो कि खांसी और सर्दी जुकाम को बहुत ही सेहतमंद होता है। तो दोस्तों देखिए जो है कि मेरा कढ़ा बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आप सभी इसे ही बनाकर घर पे जो कि पिए,
बहुत ही अच्छा जो है कि सेहतमंद होता है दोस्तों, खांसी और जुकाम के लिए। तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।